हेलो दोस्तों, जागरणजोश.com के डेली करंट अफेयर्स वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं शारदानंद। हम लोग इस वीडियो में देखते हैं कि आज के दिन से क्या कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनते हैं, उससे कैसे सवाल बन सकते हैं, साथ ही उनके जवाबों और उनसे जुड़े फैक्ट्स को भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों शुरू करेंगे आज के पहले सवाल के साथ। पहला सवाल है, IUCN की संकटग्रस्त प्रजातियों की रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त श्रेणी में रखे गए गोंडावन पक्षी किस राज्य का राजकीय पक्षी है? और सही जवाब है ऑप्शन सी, राजस्थान। अब देखिए, ये जो एक सवाल है, ये एक तो आपके जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए तो हमने पता कर लिया कि ये जो गोंडावन पक्षी है ये राजस्थान का राजकीय पक्षी है जो कि गंभीर रूप से संकटग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। लेकिन इस क्वेश्चन से जो 2-3 थ्रेड आपको निकलती है और जिसके बारे में आपको जानना चाहिए वो ये है कि ये IUCN क्या होता है, ये रेड लिस्ट क्या है, और अगर हम ये कहते हैं कि ये संकटग्रस्त है गंभीर रूप से, तो ये एक्चुअली क्या कैटेगरी क्या होती है, सारी बातों को जानेंगे। फिलहाल पहले ये देखें कि देखिए, दो पक्षी हैं, गोंडावन और खरमोर, जिसे गोंडावन को ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहते हैं और खरमोर को लेसर फ्लोरिकन कहते हैं। इनके विलुप्त प्राय होने पर अभी इस पर गंभीर चिंता जताते हुए सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने इन प्रजातियों के संरक्षण के लिए आपातकालीन प्रतिक्रिया योजना बनाने तथा उसे लागू करने के लिए उच्च अधिकार प्राप्त 3 सदस्यीय समिति गठित की। अब समझिए ये न्यूज़ में क्यों आया। अगर ये सवाल बनता है तो कहीं ना कहीं इसका जो है कहीं से रिलेशन आया होगा या कहीं पे कोई इसे कोटेशन मिली होगी, कुछ तो हुआ होगा, तभी तो ये क्वेश्चन आया है। और क्वेश्चन इसीलिए आया क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए 3 मेंबर हाईली एम्पावर्ड कमेटी बनाया जिसमें बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के निदेशक हैं शामिल हैं, और इस सोसाइटी के पूर्व निदेशक डॉक्टर असद आर रहमानी, उत्तराखंड के मुख्य वन संरक्षण डॉक्टर धनंजय मोहन शामिल हैं। तो ये तो हो गई कि ये चर्चा में क्यों है। अब अगर हम बात करेंगे कि जैसा कि मैंने कहा कि ये IUCN क्या होता है, तो अब समझिए, ये जो IUCN का मतलब ये है, ये अगर पूरा नाम बताएं तो इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, इसका पूरा नाम है। ये एक इंटरनेशनल यूनियन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो नेचर कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज ऑफ नेचुरल रिसोर्स के क्षेत्र में ये IUCN काम करता है। इसका जो हेडक्वार्टर है IUCN का वो है ग्लैंड, स्विट्जरलैंड में। इसकी जो स्थापना हुई थी, इसका जो फाउंडर अगर आपसे कोई पूछे तो वो थे जूलियन हक्सले। जूलियन हक्सले का ऐसे भी अगर जब आप इन्वायरमेंट और बायोडाइवर्सिटी पढ़ेंगे तो इनका बहुत ही अहम रोल है वहाँ पे, जूलियन हक्सले का, आपको बहुत जगह इसे पढ़ना है। तो ये तो थी IUCN की बात। अब अगर आप बताएंगे कि ये रेड लिस्ट क्या होता है, IUCN रेड लिस्ट जो है ये पूरे विश्व भर में एक डाइजेस्ट एक होता है जहाँ पे एनवायरमेंट से रिलेटेड क्या चीज़ वहाँ पे संकटग्रस्त है, क्या चीज़ इंडेंजर्ड है, क्या क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ये सारी लिस्ट को ये यहाँ पे मेंटेन करते हैं रेड लिस्ट में। तो अगर कोई चीज़ रेड लिस्ट में जिसकी का नाम आ गया, मतलब ये बहुत ही संकटग्रस्त आप कह सकते हैं किसी न किसी महीने में। वहीं गोंडावन जो कि राजस्थान का राजकीय पक्षी है, IUCN ने इसे इस रेड लिस्ट में डाल दिया है। साथ ही यह भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अनुसूची 1 में भी रखा गया है। हम बढ़ेंगे आज के अगले सवाल पर। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस बांग्लादेशी लेखक के निवास परमिट को 1 वर्ष के लिए बढ़ाने का निर्णय लिया या 1 वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? और सही जवाब है ऑप्शन बी, तस्लीमा नसरीन। तस्लीमा नसरीन आप सबको पता होगा कि अगर नहीं पता है तो ये समझिए कि ये मूलतः ये बांग्लादेशी राइटर हैं, लेकिन इनके कुछ इनके कट्टरपंथी जो हैं, जो इनके कुछ दुश्मन हैं, और उनके कारण इन्हें बांग्लादेश से भागना पड़ा। फिर ये तब से जो है बाहर ही रह रही हैं, और उसके बाद स्वीडन ने इसे अपना जो है नागरिकता दी है इन्हें। लेकिन ये लगातार रह रही हैं इंडिया में, और अभी जाके इनका जो यहाँ पे जो एक परमिट था, जो लिविंग परमिट था, वो ख़त्म हो गया। तो उसे अब वापस गृह मंत्रालय ने 1 साल के लिए ये परमिट इनका यहाँ पे बढ़ा दिया है। इनको जो वहाँ पे कुछ कट्टरपंथी जो एक्सट्रीमिस्ट इनके इसलिए इनको देखना नहीं चाहती, इन्हें पसंद नहीं करती, क्योंकि इनकी एक बुक आई थी लज्जा। ये एक बुक है जिसमें इनका नॉवेल है, जिसमें इन्होंने बांग्लादेश में हिंदुओं पे किस तरह से जब वहाँ पे
यहाँ पे बाबरी मस्जिद गिरी थी या उससे पहले और उसके बाद क्या वहाँ पे आफ्टर इफेक्ट रहा और किस तरह से वहाँ पे इन लोगों को चरमपंथियों ने निशाना बनाया, वो पूरा डिटेल इस मैगजीन में है। और जिसके कारण जो है बांग्लादेश में ये बैन हो चुका है ये बुक, और इन्हें बाहर रहने पे मजबूर किया गया है। और इस पे जानने से पहले आइए आपको एक बात मैं बता दूं, आप हमारे वेबसाइट जागरणजोश.com पे जा सकते हैं। अगर आप जाके सर्च करेंगे जागरणजोश.com तो आपको जब आप उसका होम पेज खुलेगा तो आपको ये होम पेज ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये एक करंट अफेयर्स एक सेक्शन है। अगर आपने इस पे जैसे ही जाएंगे तो इसका एक लैंडिंग पेज है जहाँ पे जितने भी लेटेस्ट करंट अफेयर्स होंगे वो आपको सारे यहाँ पे दिखेंगे। और भी आप देखना चाहें तो ये यहाँ पे नेशनल, इंटरनेशनल, स्पोर्ट्स, टेक्नोलॉजी, इकोनॉमी, ये सब सारी चीज़ों को लेके आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग तरीके से। उसके साथ ही आपको यहाँ मंथ वाइज भी, जुलाई, जून, मई, मंथ वाइज भी आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं। तो आप देखें जागरणजोश.com पे जाके और भी बहुत सारे करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं। फिलहाल हम बढ़ेंगे आज के अगले सवाल पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव किसे नियुक्त किया गया? और सही जवाब है ऑप्शन डी, विवेक कुमार। विवेक कुमार IFS ऑफिसर, भारतीय विदेश सेवा के 2004 बैच के अधिकारी हैं। और इससे पहले विवेक कुमार प्रधानमंत्री PMO में निदेशक थे। बतौर उप सचिव 2014 में उनकी नियुक्ति PMO में हुई थी। वह IIT बॉम्बे और से केमिकल इंजीनियरिंग में BTech की डिग्री प्राप्त कर चुके हैं। रूस और ऑस्ट्रेलिया में राजनयिक पद पर भी अपनी सेवा वे दे चुके हैं और उन्हें अब जाके प्रधानमंत्री मोदी का निजी सचिव नियुक्त किया गया। अगला सवाल, केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय को बिहार के किस जिले में हस्तशिल्प और शिल्पकार हेतु शहरी हाट स्थापित करने का प्रस्ताव मिला है? और सही जवाब है ऑप्शन ए, मधुबनी। मधुबनी ये एक डिस्ट्रिक्ट है। कहाँ पे ये डिस्ट्रिक्ट है? बिहार का डिस्ट्रिक्ट है ये। और ये जो डिस्ट्रिक्ट है ये नेपाल बॉर्डर से जो सटा हुआ बिहार है उसी के आसपास ये डिस्ट्रिक्ट है मधुबनी। मिथिला पेंटिंग या मधुबनी पेंटिंग के लिए काफ़ी ये प्रमुख है, लोग जानते हैं। और वहीं पे अब केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय को हस्तशिल्प और शिल्पकार हेतु शहरी हाट स्थापित करने का जो है प्रस्ताव यहाँ पे मिला है, जिसका मुख्य उद्देश्य है हथकरघा बुनकरों और कारीगरों के लिए मध्यम एजेंसियों को खत्म करके बड़े शहरों तथा महानगरीय शहरों में स्थायी विपणन मतलब मार्केटिंग का बुनियादी ढांचा स्थापित करना। अगला सवाल, उत्तर प्रदेश का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया? और सही जवाब है ऑप्शन बी, आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल इससे पहले MP की गवर्नर थी। और एक साथ ही सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रेसिडेंट को एक लिस्ट सौंप कर 6 राज्यों के यानी 6 स्टेट के गवर्नर को उन्होंने फेरबदल किया। अगर वो लिस्ट आप यहाँ देखें तो वो है, आपको यहाँ से समझ में आएगा। उत्तर प्रदेश जहाँ के पहले राज्यपाल थे राम नाईक, अब उन्हें बदल के आनंदीबेन पटेल अब नई राज्यपाल बन गई। पश्चिम बंगाल केशरीनाथ त्रिपाठी हैं, इनका कार्यकाल खत्म हो गया था तो जगदीप धनखड़ अब बने हैं नए पश्चिम बंगाल के राज्यपाल। ये सुप्रीम कोर्ट के बहुत ही बड़े सीनियर ये लॉयर हैं, उन्हें अभी राज्यपाल बनाया गया। मध्य प्रदेश आनंदीबेन पटेल थी, ट्रांसफर किया लालजी टंडन, वहाँ के अब नए राज्यपाल होंगे। बिहार लालजी टंडन थे, इन्हें ट्रांसफर करके MP भेजा और फगू चौहान को यहाँ का राज्यपाल बनाया गया। त्रिपुरा कप्तान सिंह सोलंकी, कार्यकाल खत्म हो गया तो रमेश बैस को यहाँ पे गवर्नर बनाया गया। नागालैंड पद्मनाभ आचार्य थे, कार्यकाल खत्म हुआ, RN रवि नए राज्यपाल हैं। तो ये जो लिस्ट है आपके पास होना चाहिए, इससे समझ लीजिए तो इस साल बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे तो इसे ध्यान पे रखना है। अगला सवाल, हाल ही में किस क्रिकेट खिलाड़ी को भारतीय सेना के साथ ट्रेनिंग करने की मंजूरी मिली? और सही जवाब है ऑप्शन सी, MS धोनी। MS धोनी को जो सेना प्रमुख है जनरल बिपिन रावत, उन्होंने भारतीय सेना के साथ ट्रेनिंग करने की जो है एक तरह से मंजूरी दे दी। और ऐसा कहा जा रहा है, माना जा रहा है कि धोनी की ट्रेनिंग जम्मू कश्मीर में होगी, लेकिन आर्मी ने धोनी को एक्टिव ऑपरेशन में हिस्सा लेने की अनुमति नहीं दी और लेना भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक सिविल नागरिक की तरह जो है इन्हें उस तरह से वहाँ पे एंट्री मिली। चूंकि इन्होंने बोला कि अब उन्हें ट्रेनिंग करनी है आर्मी के साथ ही तो वो भी मिलेगी, लेकिन बिल्कुल ही स्पष्ट है कि एक्टिव ऑपरेशन में उन्हें नहीं भेजा जाएगा, उसमें हिस्सा भी नहीं ले सकते वो। अगला सवाल, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने 19 दिनों में 5 गोल्ड मेडल जीता? ये तो बहुत ही हिस्टोरिक है और आप सबको इसका नाम पता ही होगा। ऑप्शन सी, हिमा दास। इन्होंने इन 19 दिनों में लगातार 5 गोल्ड मेडल जीत के अपने नाम को, भारत को विश्व भर में
एक नया एक कीर्तिमान स्थापित कर दिया अपने लिए भी और भारत के लिए भी। ढिंग एक्सप्रेस के नाम से मशहूर हैं ये भारतीय स्टार एथलेटिक, और उनका अभी गोल्डन रन अभी जारी है। चेक रिपब्लिक में एक इंटरनेशनल इवेंट में 400 मीटर रेस में उन्होंने 5वां गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। उन्होंने 52.09 सेकेंड का समय लिया, और यह जैसा कि मैंने कहा कि यह इनका 5वां गोल्ड मेडल है। इसके लिए इन्हें राष्ट्रपति प्रेसिडेंट कोविंद ने, प्रधानमंत्री मोदी ने, सचिन तेंदुलकर ने, सब ने इन्हें बहुत ही मुबारकबाद दी इन उपलब्धियों के लिए। और अब आज का अगला सवाल, हाल ही में किस मुख्यमंत्री का निधन दिल्ली में हुआ? और सही जवाब है ऑप्शन बी, शीला दीक्षित। 3 बार की ये यहाँ की मुख्यमंत्री रह रही है, 3rd टाइम चीफ मिनिस्टर थी वो दिल्ली की, और फिर अचानक ही इनका जो है निधन हो गया दिल्ली में। और यहाँ पे फिर 3 दिन के राजकीय शोक की घोषणा यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल ने उन्होंने की है। तो दोस्तों यहीं खत्म होगा आज का पहला सेगमेंट। बढ़ेंगे अगले सेगमेंट पे, जहाँ पे मैंने आपसे जो सवाल पूछा उसका जवाब बताएंगे और आपके लिए नया सवाल भी होगा। मैंने आपसे पूछा था हिमा दास ने महिलाओं की कितने मीटर की दौड़ में 15 दिन के अंदर ही 4था स्वर्ण पदक जीता? और सही जवाब था ऑप्शन ए, 200 मीटर। और इसके ठीक बाद उन्होंने अब 400 मीटर में भी स्वर्ण पदक जीत के अपना 5वां गोल्ड मेडल जीत लिया है। और एक सवाल जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख के देना है, इनमें से किसने मिस्टर साउथ एशिया का खिताब जीता? आप अपने जवाब को हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजें। वीडियो अच्छा लगा तो इसे आप लोग लाइक करें, शेयर करें। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और देखते रहें जागरणजोश.com।